Good evening, everyone. Welcome in the class of Grade Up. So, this week ka hamara jo topic hai, that is electron microscopy. Topic is electron microscopy or microscopy. Okay. So, abhi tak hum jo bhi pad rahe the, that was all related to immunology. Har week lecture kar rahe the, they were the topics of immunology. This week we are going to talk about electron microscopy. Okay, so are you guys ready for this topic, everyone? Yes. Okay, so start karne ke pehle thoda sa introduction dekh lete hain about Grade Up. If you are opting for Grade Up, how Grade Up can help you for the preparation of this exam? Jaise ki coming months mein, yes, hello everyone, let me just check who all are there. Manisha, Smriti, Sunidhi, Tulika, Medha, Kamini, Janvi, Vastika, Shweta, yes, Pratap. So jaise hi CSIR exam launch kar, jaise hi students will be looking for the various courses. So exam jaise ki expected hai November month mein. So we have already launched a crash course for your convenience. आप इस crash course को join कर सकते हो. Last कुछ days बचे हैं to enroll this crash course, and you can begin your preparation very good manner with Grade Up, right? So 29th to 31st of August, एक sale चल रही है. In that you can get a 50% of discount in the subscription charges of the crash course, right? So the sale is too big, and jo enrollment ke liye jo days hai wo bhi bahut jaldi khatam hone wale hain. So it's my suggestion that everyone go and enroll for this crash course. Yes, Sav, good evening. Then if you are opting for this life science crash course, agar aap join kar rahe hain crash course, to aapko kya kya milne wala hai? You are going to get 200 plus interactive classes. Aapko 200 se zyada interactive classes mein practice questions milenge, so that you can understand ki kis tarike se exam mein questions aane wale hain. Then along with the live classes, theory classes, along with practice question, aapko study notes bhi milenge aur mind maps bhi milne wale hain. Aur uske baad more than 10 full length mock tests will be provided to you. Every month there will be a test, so that you can actually understand ki how to actually select the questions in the examination, or un questions ko select karne ke baad kis tarike se time manage karke aap apni preparation kar sakte hain. Aur ye hi sari cheezon ke sath green card bhi included hai. Grade Up green card is also included. Yes, hello Akshay, hello NKPP Varma, hello Reema. Yes, happy Janmashtami to everyone. Hello Prinsu, good evening. Theek hai, so these are some of the benefits you are going to get from the crash course. Jo teaching methodology rahegi, you will be taught by the expert faculty members having lots of years of experience. Aapko study notes provide kare jayenge, weekly monthly test honge, mind maps milenge, formula sheets milegi, flow charts milenge, mock test milenge, and there will be lots of doubt sessions. और आप आपके डाउट्स उसके अंदर लिख भी सकते हैं, दैट द डाउट्स कैन बी सॉल्व. फिर उसके बाद यही जो भी मैंने सारी इंफॉर्मेशन बताई, इसी सारी चीजों का जो नाम है, दैट इज ग्रेड अप सुपर. यू कैन एक्सेस दिस थिंग बाय द नेम ऑफ ग्रेड अप सुपर. और ग्रेड अप ग्रीन कार्ड के बारे में तो सब जानते हैं, मॉक टेस्ट. सो यू कैन गो एंड ज्वाइन ग्रेड अप सुपर कार्ड, और यू कैन गो एंड गेट द ग्रीन कार्ड एज. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास. इंट्रोडक्शन के बाद, दैट इज इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. तो सारे ही स्टूडेंट्स जितने भी क्लास में हैं, वो सभी जानते हैं कि जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के बारे में बात करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का जो नेम है, उससे ही बहुत ही क्लियर है कि यहाँ पे जो चीज यूज करी जाएगी फॉर इल्यूमिनेटिंग द स्पेसिमेन, स्पेसिमेन को देखने के लिए जो चीज यूज करी जाएगी, दैट विल बी इलेक्ट्रॉन्स. Specimen will be seen with the help of electrons. जब हम light microscopy के बारे में बात करते हैं, तो वहां पर हम क्या use करते हैं? We use light. जब हम electron microscopy के बारे में बात करते हैं, तो यहाँ पर we use electrons, right? और हम किन चीजों को observe कर सकते हैं when it comes to electron microscope? So electron microscope से we can observe
biological sample as small as single proteins, organelles, cells, tissues, right? हम जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप को यूज करते हैं तो हम बहुत छोटे बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स को देख सकते हैं, जैसे कि सिंगल प्रोटीन्स को देख सकते हैं, ऑर्गेनल्स का शेप देख सकते हैं, सेल्स देख सकते हैं, टिश्यू देख सकते हैं. ये सारी ही चीजें पॉसिबल होती है बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. सो व्हाई इज इट पॉसिबल ओनली बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप? हेलो बायोहाइव, सो व्हाई इट इज पॉसिबल ओनली बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप? इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंदर जो वेवलेंथ यूज करी जाती है फॉर इलेक्ट्रॉन्स, दैट इज टू लेस, बहुत ही कम वेवलेंथ यूज. और हमें पता है कि द कोरिलेशन बिटवीन द डिसॉल्विंग पावर इज इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल विद द वेवलेंथ. तो जितनी कम वेवलेंथ होगी उतना अच्छा उसका रेजोल्यूशन होगा, राइट? तो यहां पर द कोरिलेशन दैट गोज इज लाइक दिस. जितना कम वेवलेंथ उतना अच्छा, जितना कम वेवलेंथ उतना अच्छा रिजॉल्विंग पावर, उतनी अच्छी क्लियर एंड क्रिस्प इमेज वी आर गोइंग टू गेट, राइट? सो द शॉर्टर द वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मींस द लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन फॉर 1000 times बेटर देन द लाइट माइक्रोस्कोप थ्योरेटिकली. बट स्टिल अगर देखा जाए क्लियरली और एग्जैक्टली कितने टाइम्स बेटर मिलेगी मोर देन द लाइट माइक्रोस्कोपी, इट विल बी 300 times बेटर देन द लाइट माइक्रोस्कोपी. इट विल बी 300 times बेटर देन लाइट माइक्रोस्कोपी. तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से जो रिजल्ट ऑब्टेन होगा, जो इमेज ऑब्टेन होगी, वो अल्ट्रा फाइन होगी, अल्ट्रा स्ट्रक्चर्स हम देख पाएंगे. सो दैट इज वाई इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी इज प्रिफर्ड फॉर ऑब्जर्विंग द इंटरनल स्ट्रक्चर्स. इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी से इंटरनल स्ट्रक्चर्स बहुत इजीली देखे जाते हैं और इसे प्रिफर किया जाता है. जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी दो तरीके से होती है, दैट इज ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी एंड स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी. दोनों के जो नेम्स हैं उससे काफी क्लियर है कि दोनों के अंदर किस तरीके से प्रोसेस होगी. जब हम ट्रांसमिशन बोल रहे हैं तो समथिंग इज पासिंग थ्रू इट, जो भी स्पेसिमेन को क्रॉस कर रहा है उसे हम ट्रांसमिशन बोलेंगे. जब हम स्कैनिंग बोलेंगे, स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी बोलेंगे, तो वो सरफेस के ऊपर से ही स्कैन होके चला जाएगा. अभी हम डिटेल भी देखेंगे दोनों ही चीजों की. जस्ट इंट्रोडक्शन में टू टेल यू कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, दैट इज ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी एंड स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, वी हैव अंडरस्टूड, ठीक है? आगे बढ़ते हैं. जब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी की और जब हम बात करते हैं लाइट माइक्रोस्कोपी की, लाइट माइक्रोस्कोपी एंड इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी. तो जब हम लाइट माइक्रोस्कोपिक टेक्निक्स यूज करते हैं तो हम यहाँ पर क्या यूज करते हैं, कोई विजिबल लाइट सोर्स यूज करते हैं, सम विजिबल लाइट सोर्स भी यूज. बट व्हेन वी टॉक अबाउट इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, व्हाट डू वी यूज, दिस इज माय क्वेश्चन टू यू. जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो हम किस तरीके का सोर्स यूज करते हैं, व्हाट टाइप ऑफ सोर्स डू वी यूज, व्हाट टाइप ऑफ सोर्स डू वी यूज व्हेन वी टॉक अबाउट इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी. तो जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो वी यूज टंगस्टन फिलामेंट, वी यूज टंगस्टन फिलामेंट. और यहाँ पे जो टंगस्टन फिलामेंट है इससे हमें क्या ऑब्टेन होता है, हाई वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन्स, हाई वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन्स, राइट? राइट, इलेक्ट्रॉन बीम इज ऑब्टेन फ्रॉम द टंगस्टन फिलामेंट, राइट अक्षय? So the fundamental principle of electron microscopy is very much similar to light microscopy. Light microscopy or transmission electron microscopy, scanning electron microscopy में बहुत major differences नहीं है. अभी जब हम picture देखेंगे तो you will realize कि जितने भी names हम light microscopy में देखते हैं वही सारे names हम electron microscopy में भी देखेंगे. बस ये है कि जो चीजें use करी जा रही है that will be different. The components of the whole setup will be different. अदरवाइज जो मेजर रोल प्ले किया जा रहा है डिफरेंट कंपोनेंट्स के द्वारा या उनसे, वो कैसा होता है, सिमिलर होता है. द फंक्शंस आर सिमिलर बट द थिंग्स दैट आर यूज्ड, द कंपोनेंट्स दैट आर यूज्ड आर डिफरेंट, राइट? सो द मेजर डिफरेंस इन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी इज द यूज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लेंस टू फोकस अ हाई वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन बीम इंस्टेड ऑफ विजिबल लाइट यूज्ड बाय ऑप्टिकल लेंस. जब हम लाइट माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो जब हमें लाइट को फोकस करना होता है स्पेसिमेन पर, इफ दिस इज द स्पेसिमेन, यहाँ पे स्पेसिमेन है, मैं हॉरिजॉन्टल बता रही हूँ इस चीज को,
ये हमारा स्पेसिमेन है के ऊपर अगर हमें लाइट को फोकस करना है तो हम बीच में क्या यूज करते हैं, वी यूज लेंसेज, राइट। दीज लेंसेज कुड बी मेड अप ऑफ ग्लास। पर जब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन बीम की और हमें इलेक्ट्रॉन बीम को फोकस करना है किसी स्पेसिमेन के ऊपर, तो जो हम लेंस यूज करते हैं, द लेंस दैट वी यूज, वो इलेक्ट्रॉन बीम को फोकस करने वाले हैं, तो ग्लास लेंस तो वो हो नहीं सकते हैं। तो किस टाइप के लेंस होंगे, व्हाट काइंड ऑफ लेंस वुड बी यूज्ड, द लेंस वुड बी मेड अप ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेट्स, उसी को हम क्या बोल रहे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लेंसेस, राइट। तो इन ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स आर इमिटेड फ्रॉम द फिलामेंट, और अभी हमने देखा टंगस्टन फिलामेंट, और इलेक्ट्रिक फील्ड में वो एक्सेलरेट होते हैं ताकि जो इलेक्ट्रॉन है वो फर्दर आगे मूव कर सके। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लेंसेज जो यूज किए जाते हैं, दैट इज योर कंडेंसर लेंस, एंड दीज कंडेंसर लेंस आर गोइंग टू कंडेंस द इलेक्ट्रॉन बीम। कंडेंस नाम से ही क्लियर है कि जो बीम है उसे कॉन्वर्ज करेंगे, उसे कंडेंस करेंगे ताकि वो स्पेसिमेन पर फॉल कर सके। ओके, तो कंडेंसर लेंसेज वुड बी यूज एंड देन द बीम विल फॉल ऑन द ऑब्जेक्ट। द कंडेंसर लेंस इज यूज फॉर फोकसिंग द इलेक्ट्रॉन बीम ऑन टू द सैंपल, एंड ऑब्जेक्टिव एंड प्रोजेक्टर लेंस फोकसेस द इलेक्ट्रॉन्स दैट पास थ्रू द स्पेसिमेन एंड प्रोजेक्ट देम ऑन टू व्यूविंग स्क्रीन और द डिटेक्टर। जब हम ये इलेक्ट्रॉन्स को हमारे स्पेसिमेन में, अभी हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के बारे में बात कर रहे हैं, राइट, ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन के बारे में, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात कर रहे हैं, तो अब अगर हमारा जो पूरा बीम है वो क्रॉस कर जाता है स्पेसिमेन को, इफ इट हैज क्रॉस द स्पेसिमेन, और अब हमें इस स्पेसिमेन को क्रॉस करे हुए जो इलेक्ट्रॉन्स है, जो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स है, जो इलेक्ट्रॉन्स फॉल करेंगे दे विल बी प्राइमरी इलेक्ट्रॉन्स, और जो इसे क्रॉस करेंगे उन इलेक्ट्रॉन्स को विल बी कॉलिंग एज सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स। अब इन इलेक्ट्रॉन्स को अगर हमें ऑब्जर्व करना है कि व्हाट इज द रिजल्ट, तो उसके लिए व्हाट वी विल बी यूजिंग, we'll be using the projector lenses, we'll be using the projector lenses and we'll be using the objective lenses. ये सारी ही चीजों को जो lenses हैं, projector lens and objective lens and condenser lens, ये सभी एक sequence में रहेंगे और ये सारी ही चीजें एक line में electron beam को channelize करेगा और finally detector के ऊपर इन electrons को fall करवाएंगे and we'll be getting the image. ये जो डिटेक्टर है ये कंप्यूटर स्क्रीन से अटैच रहेगा, तो हमें जो रिजल्ट दिखेगा वो हमें कहाँ पे दिखेगा, ऑन द स्क्रीन। नाउ द ग्रेटेस्ट थिंग दैट वील बी स्टार्टिंग, अभी जो मैंने आपको भी बताया वो हम फिर से रिवाइज करेंगे विद दिस पिक्चर। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर बताना चाहूंगी कि जब भी हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो हमारा जो स्पेसिमेन होता है, द स्पेसिमेन दैट वी ऑब्जर्व, ये कैसा हो सकता है, लाइव हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो इट कैन नॉट बी अलाइव स्पेसिमेन, इट कैन नॉट बी अलाइव स्पेसिमेन, जो स्पेसिमेन रहेगा वो डेड रहेगा। व्हाई द स्पेसिमेन दैट विल बी यूज्ड विल बी डेड इन द केस ऑफ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, अगर किसी भी चीज को इलेक्ट्रॉन क्रॉस कर रहा है तो इट इज गोइंग टू जनरेट लॉट्स ऑफ हीट, और अगर वो स्पेसिमेन को क्रॉस कर जाएगा तो वैसे ही जो स्पेसिमेन है वो डेड हो जाएगा, और ये पूरा ही जो सेटअप होता है ये किसके अंदर होता है, वैक्यूम के अंदर होता है। दिस होल सेटअप इज इन अ वैक्यूम ट्यूब, जो पूरा ही इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का सेटअप है, दैट इज स्टार्टिंग फ्रॉम द फिलामेंट टू द डिटेक्टर, और जहां पे स्पेसिमेन प्लेस किया जाता है स्टेज, सारी ही प्लेसेस जो है पूरी एक कॉमन ट्यूब में होती है, और ये कहाँ पर होता है, वैक्यूम क्रिएटेड होता है इसके अंदर। नाउ व्हाई द वैक्यूम इज क्रिएटेड, एनीवन इन दिस क्लास इज गोइंग टू टेल मी, इलेक्ट्रिक फील्ड से प्रॉब्लम होगा, राइट अक्षय, व्हाट एल्स कुड बी द रीजन। हेलो तहसीन, गुड इवनिंग टीना, गुड इवनिंग। नाउ यहाँ पे हम देख रहे हैं कि वैक्यूम विल बी ऑब्टेन्ड इन द ट्यूब, और वैक्यूम इज क्रिएटेड इन द ट्यूब, तो व्हाई वैक्यूम इज क्रिएटेड, व्हाई वैक्यूम इज नीडेड इन दिस ट्यूब, एनीवन। वैक्यूम नीड्स टू बी क्रिएटेड इन दिस ट्यूब क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन किसी भी स्पेस से क्रॉस करेगा तो वहां पे एयर के जो पार्टिकल्स हैं वो पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन का जो डायरेक्शन है उसे डिफ्लेक्ट करेंगे, दे आर गोइंग टू डिफ्लेक्ट द इलेक्ट्रॉन, दे आर गोइंग टू इंटरफियर इन द पाथ ऑफ इलेक्ट्रॉन, सो दैट इज व्हाई वैक्यूम इज क्रिएटेड। वैक्यूम इसलिए क्रिएट किया जाता है ताकि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक तो बहुत ही अल्ट्रा हाई स्पीड में होते हैं, तो अल्ट्रा हाई वैक्यूम होता है, बहुत ही हाई वैक्यूम होता है, सो दैट द इलेक्ट्रॉन्स दे डू नॉट गेट डाइवर्स फ्रॉम देयर प्लेस। नाउ यहाँ पर अलग दूसरी बात आती है
इंटरफेरेंस कम होगा राइट। नाउ द अनदर थिंग इज कि यहाँ पर ये जो टंगस्टन फिलामेंट यूज किया जा रहा है, ये टंगस्टन फिलामेंट कितना वोल्ट का होता है? सो इट इज 20,000 वोल्ट टंगस्टन फिलामेंट। सो आप इमेजिन कर सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ से स्टार्ट हो रही है वो कितनी स्ट्रांग होगी, कितनी हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन बीम होगी। बिकॉज जो हम घर में इलेक्ट्रिसिटी यूज करते हैं दैट इज 220 वोल्ट, और यहाँ पे जो हम इलेक्ट्रॉन बीम यूज कर रहे हैं दैट इज 20,000 वोल्ट। सो देर इज अ वेरी लार्ज डिफरेंस। सो द इलेक्ट्रॉन बीम वुड बी कंटेनिंग लॉट्स ऑफ एनर्जी। तो जैसे ही ये जो इलेक्ट्रॉन बीम हमारे स्पेसिमेन पे फॉल करती है, यहाँ पे TEM और SEM दोनों का साथ में ही दिया हुआ है बिकॉज मोर ओवर दे आर सिमिलर, बस जो इमेज है वो किस पोर्शन की ऑब्टेन हो सकती है TEM में और SEM में वो डिफरेंस होगा राइट। तो इतना डिफरेंस ऑफ वोल्टेज जब रहेगा तो इलेक्ट्रॉन जो रहेंगे वो काफी इंपैक्टफुल रहेंगे। जब भी किसी सर्फेस के ऊपर इस तरीके के इलेक्ट्रॉन फॉल करते हैं तो हमारा जो स्पेसिमेन है वो बर्न ऑफ हो जाता है। तो एक और यहाँ पर बात क्लियर कर सकते हैं कि जब भी हम यूज करते हैं ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी और स्पेसिमेन इलेक्ट्रॉन माइक्रो स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, तो वहां पर जो हमारे स्पेसिमेन है इट कैन नॉट बी रीयूज्ड। स्पेसिमेन कैन नॉट बी रीयूज्ड, कैन नॉट बी रीयूज्ड। पहले तो वो डेड होता है, फाइन ये बात तो हो गई, समझ में आ गई कि वो लाइव नहीं हो सकता है, वो डेड ही होगा ठीक है। अभी डेड क्यों होगा इसके और भी थोड़े बहुत जस्टिफिकेशन वी आर गोइंग टू वॉच, पर यहाँ पर दूसरी बात ये आती है कि स्पेसिमेन जो है वो रीयूज भी नहीं किया जा सकता है व्हेन इट कम्स टू इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, क्योंकि वो बर्न ऑफ हो जाए। आ रही है बात समझ में सभी स्टूडेंट्स को? ओके नाउ हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात कर रहे हैं। जस्ट गिव मी वन सेकेंड, आई विल एड सम थ्री स्लाइड्स एंड देन वी विल कंटिन्यू। Give me one second. Okay. Okay. ठीक है, अब यहाँ पे हम देखते हैं कि अगर हमें कोई भी स्पेसिमेन का ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के थ्रू ऑब्जर्वेशन करना है तो हाउ टू प्रिपेयर दिस स्पेसिमेन। तो एक जनरल आउटलाइन पहले बताती हूँ कि अगर हमें कोई भी स्पेसिमेन को प्रिपेयर करना है फॉर ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी तो व्हाट विल बी द बेसिक स्टेप्स। जब भी हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी और स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो द सैंपल प्रिपरेशन मेथड है, सैंपल प्रिपरेशन वो ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के अंदर कैसी होती है, क्वाइट लेबोरियस, काफी डिफिकल्टी होती है एज कम्पेयर्ड टू स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी। स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के अंदर वो कैसी होती है, अ लिटिल बिट इजी इट इज राइट। तो सैंपल प्रिपरेशन ऑफ ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी इज लिटिल कॉम्प्लेक्स एंड लिटिल लेंथी सॉरी एंड स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के अंदर इट इज क्वाइट ईजी एंड नॉट दैट लेबोरियस। अगर हम एक बेसिक आउटलाइन देखें कि क्या होता है इसके अंदर, यहाँ पे एक और बात मैं पहले बता देती हूँ कि दिस टॉपिक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी यू कैन रीड फ्रॉम लॉडिश। ओके यू कैन रीड दिस टॉपिक फ्रॉम लॉडिश, काफी अच्छे से दिया हुआ है, सारे ही पॉइंट्स जो जरूरी होना चाहिए वो उसके अंदर कवर्ड हैं। सो फॉर रेफरिंग अ बुक यू कैन सी लॉडिश ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि अ सेल इज टेकन, सेल लिया जाता है या फिर सैंपल लिया जाता है, कॉल इट सेल और कॉल इट सैंपल। Why? Akshay is asking why. अभी why जो है कि TEM में क्यों लेबोरियस होता है और SEM में क्यों लेबोरियस होता है, इस पॉइंट पर भी आएंगे। एक्चुअली जब हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी बोल रहे हैं, ओके ग्रेट तहसीन, तो जब हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी बोल रहे हैं तो यहाँ पर जो हमारा स्पेसिमेन होगा वो बहुत ही थिन होगा। क्यों? क्योंकि हमारा इलेक्ट्रॉन इसके अंदर से ट्रांसमिट हो जाएगा। अगर कोई स्ट्रक्चर बहुत ही बल्की सा है तो उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन ट्रांसमिट नहीं हो पाएगा। जब हम स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो जो इलेक्ट्रॉन है वो स्कैन हो जाता है सरफेस के ऊपर, तो जो सरफेस के ऊपर चीजें हैं वो हम देख सकते हैं विद द हेल्प ऑफ स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी। जब हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो ट्रांसमिट करेगी कोई भी इलेक्ट्रॉन बीम तो हम उसके इंटरनल स्ट्रक्चर्स को देख पाएंगे।
तो हम ये बात समझ सकते हैं कि अगर किसी चीज का इंटरनल स्ट्रक्चर देखना है तो उसका फाइन स्ट्रक्चर होना या फिर उसकी बहुत ही पतली सी स्लाइस होना इज क्वाइट नेसेसरी. सो दैट इज व्हाई ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के अंदर जो एक एक्स्ट्रा स्टेप उसके अंदर ऐड हो जाएगी वो प्रिपरेशन ऑफ थिन स्लाइसेस हो जाएंगी. सो दैट इज व्हाई ऑल्सो इट इज क्वाइट लेबोरियस. तो जितनी भी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी की स्टेप्स रहती है ये कोई भी प्रैक्टिस्ड पर्सन या जिसको बहुत अच्छा इसके अंदर नॉलेज ना हो वो नहीं परफॉर्म कर सकता है. इसके लिए स्पेशल ट्रेनिंग्स होती हैं परफॉर्म इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. ओके अक्षय, अंडरस्टूड? ठीक है, तो जो सेल रहता है वो फर्स्ट ऑफ ऑल फिक्स किया जाएगा. तो वन ऑफ द थिंग दैट इज यूज्ड फॉर फिक्सिंग द सेल, जो सेल या सैंपल है उसे जो फिक्स करने के लिए चीज की जाती है दैट इज फॉर्मेल्डिहाइड. फाइन, जब वो फिक्स हो जाएगा, जब हम लाइट माइक्रोस्कोपी परफॉर्म करते हैं तो उसके अंदर भी हम फिक्सिंग वाली स्टेज यूज करते हैं या फिक्सिंग वाला स्टेप यूज करते हैं ताकि जो हमारा सैंपल है वो मूव ना करे अपनी प्लेस से. तो फॉर्मेल्डिहाइड विल बी यूज्ड फॉर फिक्सिंग द सैंपल. जब सैंपल फिक्स हो जाएगा तो जब हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के बारे में और उसमें भी स्पेसिफिकली वी आर टॉकिंग अबाउट ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, तो जो हमारा सैंपल यूज किया जाता है ये कैसा होता है? डिहाइड्रेटेड सैंपल यूज किया जाता है. तो यहाँ पर जो नेक्स्ट स्टेप होगी दैट विल बी डिहाइड्रेशन. डिहाइड्रेशन, नाउ दिस डिहाइड्रेशन इट कैन बी परफॉर्म विद वेरियस थिंग्स. यहाँ पर हम एग्जाम्पल लेते हैं कि इथेनॉल से डिहाइड्रेशन करवाया जाता है. तो एक चीज हमने देखी, जो हमारा सैंपल यूज करते हैं वो डेड होता है. तो सैंपल डेड होने का वन ऑफ दी अनदर रीजन इज कि यहाँ पर जो सैंपल रहता है वो कैसा होता है? डिहाइड्रेटेड होता है बिकॉज ऑफ इथेनॉल. तो डिहाइड्रेटेड सैंपल वुड बी ऑब्वियसली डेड इन नेचर. डिहाइड्रेशन के बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगी वो होगी कॉन्ट्रास्ट. क्या होगा कि जब कोई भी इलेक्ट्रॉन बीम इसके ऊपर से पास करेगी, तो इलेक्ट्रॉन बीम को हम यूज कर रहे हैं और अगर हमारे स्पेसिमेन अपने आप में सेल्फ कलर्ड नहीं है तो अभी तक वी हैवन टॉक्ड अबाउट एनी स्टेन या डाई जिसे हम यूज करते हैं. जब हम लाइट माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो वी यूज वेरियस डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टेन्स, राइट? यहाँ पर हमने किसी स्टेन के बारे में बात नहीं करी है. तो किस तरीके से स्ट्रक्चर्स के अंदर डिफरेंसिएशन होगा, किस तरीके से ये कॉन्ट्रास्ट क्रिएट होगा? तो कॉन्ट्रास्ट क्रिएटिंग के लिए या कॉन्ट्रास्ट क्रिएशन के लिए यहाँ पर किस चीज का यूज किया जाता है? हु इज गोइंग टू टेल मी? हैवी मेटल्स आर यूज. हैवी मेटल्स आर यूज, ठीक है, टू क्रिएट कॉन्ट्रास्ट, ताकि हम एक स्ट्रक्चर को दूसरे स्ट्रक्चर से डिफरेंशिएट कर सके. सो हैवी मेटल्स आर. नाउ सम ऑफ द एग्जांपल्स ऑफ हैवी मेटल्स दैट आर यूज आर यूरेनियम, एसिटेट एंड सॉल्ट्स ऑफ ऑस्मियम. यूरेनियम, एसिटेट एंड सॉल्ट्स ऑफ ऑस्मियम, तो इसकी वजह से हमारा जो स्ट्रक्चर है उसको हम डिफरेंशिएट कर पाएंगे. जो हमें इमेज मिलेगी वो भले हम हैवी मेटल्स यूज भी कर लें, उसके बाद भी जो हमें इमेज मिलेगी वो हमें कैसी मिलेगी? इट विल बी ब्लैक एंड व्हाइट ओनली. द इमेज दैट वी विल बी गेटिंग विल बी ब्लैक एंड व्हाइट ओनली. ठीक है, जब भी हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी या स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो इमेज दैट वी आर गोइंग टू गेट विल बी ब्लैक एंड व्हाइट ओनली. बस द डिफरेंस इज कि बहुत ही अल्ट्रा फाइन स्ट्रक्चर ऑब्टेन होगा, कलर्ड स्ट्रक्चर ऑब्टेन नहीं होगा. इज इट क्लियर एवरीवन? ठीक है, जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स पास करेंगे स्पेसिमेन पे या तो फिर स्कैटर होंगे. अगर इलेक्ट्रॉन्स क्रॉस कर जाते हैं उस स्पेसिमेन को तो हम उसे बोलते हैं ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, और अगर वो उसके ऊपर इलेक्ट्रॉन्स स्पेसिमेन के ऊपर फॉर्म करके स्कैटर हो जाते हैं तो हम उसे बोलते हैं स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी. ओके, तो ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी आर इलेक्ट्रॉन्स आर एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम अ हीटेड फिलामेंट. हमने जस्ट अभी देखा दिस टेक्स्ट इज डायरेक्टली टेकन फ्रॉम लॉडिश सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड द थिंग्स बेटर एंड कोई भी पॉइंट हमारा मिस ना हो. इलेक्ट्रॉन्स आर एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम द हीटेड फिलामेंट, एक्सेलरेटेड बाय द इलेक्ट्रिक फील्ड एंड फोकस ऑन द स्पेसिमेन and focused on the specimen by a magnetic condenser lens. और जो magnets use करते हैं, यहाँ पर हम वापस चलते हैं हमारे picture पे. यहाँ पे ये जो condenser lens लिखा है, यहाँ पे electromagnetic objective lens लिखा है, और यहाँ पर ये जो projector lens लिखे हैं, these all things are made up of electromagnets.
बहुत हैवी इलेक्ट्रोमैग्नेट्स रहते हैं जिसके थ्रू हमारा इलेक्ट्रॉन क्रॉस कर सकेगा। तो जब हम कंडेंसर लेंस के बारे में बात करें तो कंडेंसर लेंस क्या करेगा, हमारा जो इलेक्ट्रॉन अभी स्पेसिमेन के ऊपर फॉल करने वाला है वो स्पेसिमेन एक ही डायरेक्शन में मूव करे, एक ही डायरेक्शन में आगे बढ़े, सो दैट इज बाय कंडेंसर लेंसेस। यू कैन सी कि हमारा बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन सिंगल डायरेक्शन में मूव कर रहा है। उसके बाद जब हम स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप देखते हैं तो उसके अंदर वन एक्स्ट्रा लेंस इज एडेड बिफोर द स्पेसिमेन। स्पेसिमेन के पहले एक एक्स्ट्रा यहाँ पर आपको लेंस दिख रहा है, दैट इज स्कैनिंग कॉइल्स। दीज स्कैनिंग कॉइल्स विल मेक योर इलेक्ट्रॉन्स मूव इन अ स्पाइरल मैनर। ठीक है, उसके बाद ऑब्जेक्टिव लेंस है और लास्टली प्रोजेक्टर लेंस है। दीज ऑल आर यूज फॉर चैनलाइजिंग योर इलेक्ट्रॉन बीम। इलेक्ट्रॉन बीम को एक ही डायरेक्शन में मूव करवाने के लिए किया जाता है। तो इलेक्ट्रॉन्स आर पास थ्रू द स्पेसिमेन फोकस्ड बाय अ सीरीज ऑफ मैग्नेटिक ऑब्जेक्टिव एंड प्रोजेक्टर लेंस टू फॉर्म अ मैग्निफाइड इमेज ऑफ द स्पेसिमेन। नाउ जो ये इलेक्ट्रॉन्स है, ये इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पर फॉल करेंगे और कहाँ पर हम इनकी इमेज ऑब्टेन करेंगे, मैग्निफाइड इमेज ऑफ द स्पेसिमेन ऑन द डिटेक्टर व्हिच मे बी। ये जो अब डिटेक्टर है, ये डिटेक्टर किस किस टाइप का हो सकता है? डिटेक्टर कैन बी फ्लोरोसेंट व्यूइंग स्क्रीन जो डिटेक्टर वुड बी ब्राइट अगेंस्ट अ डार्क बैकग्राउंड। सो दैट सेम थिंग इज गोइंग टू हैपन। वीडियो पॉज हो रहा है क्या? आई डोंट नो व्हाई दिस इशू ऑफ इंटरनेट एवरीवन इज फेसिंग। अभी क्लियर है क्या? अभी क्लियर है? ओके, तो जो सैंपल है दैट विल अपीयर ब्राइट इल्यूमिनेटेड अगेंस्ट अ डार्क बैकग्राउंड। ठीक है, तो सैंपल फॉर द ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी दे आर माउंटेड ऑन अ कॉपर स्मॉल कोप कॉपर और गोल्ड ग्रिड। अब जो सैंपल है उसे हम कहां पर ऐड करेंगे, सैंपल कहां पर यूज किया जाएगा? जब हम लाइट माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो लाइट माइक्रोस्कोपी के अंदर तो वी यूज अ ग्लास स्लाइड और दैट टाइप ऑफ मटेरियल। यहाँ पर हम क्या यूज करेंगे, वी विल बी यूजिंग अ स्मॉल कॉपर और गोल्ड ग्रिड। और ये जो ग्रिड रहेगी इट विल बी कवर्ड विथ वेरी थिन फिल्म ऑफ प्लास्टिक और कार्बन टू विच सैंपल कैन अडियर। जो सैंपल है वो इससे इजिली स्टिक कर ले, इसलिए इसके ऊपर प्लास्टिक या फिर कार्बन की एक कवरिंग होगी। ठीक है, When it will be covered by plastic or carbon, so हमारा जो sample है वो बहुत अच्छे से इसके ऊपर stick कर पाएगा, इसको adhere कर पाएगा, इसके ऊपर बहुत easily stick कर जाएगा। ठीक है, फिर ये जो सारी चीजें हैं, it will be incubated or it will be dipped in a heavy metal, right? The specimen is then incubated in heavy metal. अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा, जब हम कॉपर ग्रिड के ऊपर या गोल्ड ग्रिड के ऊपर इसको रखने की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर ये सारी बातें कर रहे हैं कि इट विल बी फिक्स्ड एंड इट विल बी डिहाइड्रेटेड। जब वो इसके ऊपर फिक्स कर दिया जाएगा, कि अंदर के स्ट्रक्चर फिक्स कर दिए जाएंगे, डिहाइड्रेट कर दिया जाएगा, फिर उसके बाद क्या होगा, इसको स्टेन करना होगा। तो इट विल बी स्टेन्ड विथ हैवी मेटल। हमने एक बहुत ही सिंपल वे में इसका एक फ्लोट चार्ट देख लिया है। उसके बाद इसे हैवी मेटल से के अंदर इसे डिप किया जाएगा और ये जो हैवी मेटल है जब उसके अंदर डिप करेंगे तो एक्स्ट्रा स्ट्रेन जो है वो रिमूव कर दिया जाएगा। और जो एक्स्ट्रा स्ट्रेन रिमूव कर दिया जाएगा वो कहाँ पर स्टिक नहीं होगा, हमारे सैंपल पे स्टिक नहीं होगा, आसपास का जितना भी सरफेस है जो कॉपर या गोल्ड ग्रिड है वो पूरी तरह स्टेन हो जाएगी। एंड वेन इट विल बी यूज फॉर ऑब्जर्विंग अंडर द माइक्रोस्कोप इट इज गोइंग टू अपियर द सैंपल। जो स्पेसिमेन है वो इल्यूमिनेटेड नजर आएगा और जो बैकग्राउंड है वो डार्क दिखेगा। ठीक है, सो दैट दिस वाज द फर्स्ट मेथड फॉर द सैंपल प्रिपरेशन, दैट इज नेगेटिव स्टेनिंग मेथड। ठीक है, अभी हमने बात करी कि हम एक और मेथड देखेंगे, दैट इज मेटल शैडोविंग। सॉरी, तो मेटल शैडोविंग किस तरीके से होता है, लेट अस हैव अ लुक एट इट कि हाउ दिस मेटल शैडोविंग वुड बी यूज्ड। तो मेटल शैडोइंग मेक्स द सर्फेस डिटेल ऑन द वेरी स्मॉल ऑब्जेक्ट विजिबल बाय ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी। दिस इज अनदर मेथड, मेटल शैडोइंग। क्या होगा, इसके अंदर जो सैंपल है उसे स्प्रेड कर दिया जाएगा माइका सर्फेस पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि द सैंपल इज स्प्रेड ऑन द माइका सर्फेस एंड देन उसके बाद इसे ड्राई किया जाएगा, ड्राइड इन अ वैक्यूम इवेपोरेटर, क्योंकि इन एनी ऑफ द केस वी आर सेइंग कि इट हैज टू बी डिहाइड्रेटेड। सबसे पहले फिक्स किया जाएगा, उसके बाद डिहाइड्रेट किया जाएगा।
Then the sample grid is coated with a thin film of heavy metal. के बाद इसे थिन फिल्म ऑफ हेवी मेटल से कवर किया जाएगा. कौन सा मेटल यूज किया जाएगा फॉर कवरिंग? प्लैटिनम या फिर गोल्ड यूज किया जाएगा फॉर कवरिंग. इवेपोरेटेड फ्रॉम एन इलेक्ट्रिकली हीटेड मेटल फिलामेंट. ठीक है, फिर उसके बाद इस ये जो एक कवरिंग बनेगी, अगर हम देखें कि यहाँ पर ये एक छोटा सा स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को गोल्ड पार्टिकल से या गोल्ड फिल्म से कवर कर दिया जाए, तो ये जो गोल्ड की इसके ऊपर लेयर बनेगी वो कैसी होगी? इट विल बी वेरी वेरी थिन. अब ये जो थिन लेयर है, इस थिन लेयर की बहुत ज्यादा फ्रिजाइल होगी, तो ये बहुत इजीली हम इसे यूज नहीं कर पाएंगे, लिफ्ट अप नहीं कर पाएंगे. तो टू मेक इट स्टर्डी, इस फिल्म को स्टर्डी बनाने के लिए के ऊपर फिर फर्दर कार्बन की एक लेयर लगाई जाती है. दिस थर्ड पॉइंट इज सेम. To stabilize the replica, the specimen is then coated with a carbon film evaporated from an overhead electrode. और इसे किससे use लगाया जाता है? Overhead electrode से. Then the biological material is then dissolved by acid and bleach, and the remaining metal replica is viewed in TEM. अब यहाँ पर जो हमारा structure था, जो हमारा structure का actually shape था, वो क्या हो गया है? यहाँ पर हमें obtain हो गया है, उसकी फिंगरप्रिंट हमें ऑब्टेन हो गई है. तो यहाँ पर ये जो स्पेसिमेन है और ये जो ग्रिड है जो यूज किया गया था या जो सरफेस था, उसकी हमें कोई नीड नहीं है. तो ये सारी ही चीजें डिसॉल्व कर दी जाती है. तो यहाँ पर जो स्पेसिमेन है उसे यूज नहीं किया जाता है, स्पेसिमेन के जैसे दिखने वाला एक उसका स्ट्रक्चर ऑब्टेन किया जाता है, उसे यूज करते हैं. सो दैट इज वाई इट इज कॉल्ड एज मेटल शेडोविंग. एग्जैक्टली मेटल जो है वो उस तरीके का स्ट्रक्चर ऑब्टेन कर लेता है जो स्ट्रक्चर हमारे स्पेसिमेन में था. तो ये जो हमारा जो सैंपल था, वो सैंपल को किस तरीके से डिसॉल्व किया गया? इट वाज डिसॉल्व बाय एसिड एंड ब्लीच. जो एक्चुअल सैंपल है वो डिसॉल्व हो गया है, वो वहां से हटा दिया गया है. और अब ये जो ऑरेंज कलर का आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, दैट इज योर मेटल, मे बी प्लैटिनम और मे बी गोल्ड. और यहाँ पे जो ब्लैक कलर का है, दैट इज द कार्बन फिल्म. वो सिर्फ उसे स्टर्डीनेस प्रोवाइड कर रही है, ताकि जब इसे सैंपल को व्यू करेंगे इन द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, इट विल अपीयर टू बी एग्जैक्टली लाइक जो स्ट्रक्चर उसने ग्रैब किया था के सैंपल में से. आ रही है बात समझ में? दैट इन इलेक्ट्रॉन माइक्रोग्राफ्स ऑफ सब सच प्रिपरेशन द कार्बन कोटेड एरियाज अपीयर लाइट एंड द रिवर्स ऑफ माइक्रोस्कोप माइक्रोग्राफ्स ऑफ द सिंपल मेटल स्टेन. अब यहाँ पर जो कार्बन कोटेड एरियाज हैं, दे आर गोइंग टू अपीयर लाइटर एंड द मेटल कोटेड एरियाज आर गोइंग टू अपीयर डार्कर. ठीक है, तो अभी हम जो बात कर रहे थे नेगेटिव स्टेनिंग, उससे जस्ट वाइस वर्सा रहेगा. इसके अंदर जो रिजल्ट रहेगा दैट विल बी कंप्लीटली डिफरेंट. यस अक्षय, दिस मेथड इज नॉट वेरी प्रेविलेंट. एक तो इसका जो पूरा सेटअप है, वो अपने आप में काफी बड़ा होता है और इसको बहुत ही इजीली यूज नहीं कर सकते हैं कोई भी. तो बहुत ही कम लैब्स के अंदर ये देखने को मिलेगा. इट इज नॉट वेरी कॉमनली सीन इन कॉमन लैब्स. इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बहुत कम लैब्स के अंदर आपको दिखेगा, स्पेशल लैब्स रहेंगी. मीन्स ऐसा नहीं है कि हाँ हमारा जो लाइट माइक्रोस्कोप है वो स्कूल लेवल से लेके यूनिवर्सिटी लेवल तक सभी जगह मिल जाता है. जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है वो किसी किसी जगह ही मिलेगा. देन उसके बाद इसे जो यूज किया जाता है, इसका जो सैंपल प्रिपरेशन है और जो पूरा डिवाइस है, उसे हैंडल करने के लिए भी प्रॉपर प्रैक्टिस चाहिए, प्रॉपर ट्रेनिंग चाहिए. सो दैट इज वाई दिस इज ऑल्सो इट्स ड्रॉबैक. फिर उसके बाद जो इसके अंदर मटीरियल यूज हो रहा है, दैट इज गोल्ड एंड प्लैटिनम, दैट इज इटसेल्फ वेरी कॉस्टली. सो इट इज रियली नॉट कॉस्ट इफेक्टिव मेथड. सारी ही जो फैक्टर्स हैं वो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के साथ, व्हेन इट कम्स टू इंस्टॉलेशन, यूजेज और मटेरियल, काफी कॉस्टली है. बट देन उसके बाद जो इमेज ऑब्टेन होती है, दैट इज अल्ट्रा फाइन, दैट इज अल्ट्रा स्ट्रक्चर्स कैन बी ऑब्जर्व. सो दैट इज व्हाई इट इज प्रेफर्ड व्हेन सम पीपल दे आर गोइंग फॉर रिसर्च वर्क. अगर कोई रिसर्च कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी का यूज किया जाएगा. अगर जनरल ऑब्जर्वेशन है तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी उतना ज्यादा प्रेफर नहीं किया जाएगा. फैक्टर्स भी आप ओके, सभी को ये बात समझ में आई? आगे बढ़ते हैं. यहाँ पर एक पिक्चर है नेगेटिवली स्टेन्ड पॉलन्स की, नेगेटिवली स्टेन्ड पॉलन्स जो है वो
डार्क बैकग्राउंड के अगेंस्ट ब्राइट नजर आ रहे हैं। सभी को ये बफरिंग वाला इशू हो रहा है? सभी को ये बफरिंग वाला इशू आ रहा है क्या? ओके, नाउ आई थिंक इट इज क्लियर। तो एक लाइट फिक्सेशन मेथड होती है, दिस इज अ क्वाइट जेंटलर मेथड, नॉट वेरी टीडियस लाइक द टू मेथड्स दैट वी हैव सीन। सो जेंटलर मेथड सच एज लाइट फिक्सेशन, लाइट फिक्सेशन नाम इसलिए दिया गया क्योंकि जब हम लाइट फिक्सेशन करते हैं उतना ईजी होता है। यहाँ पर सेक्शनिंग ऑफ मटीरियल आफ्टर फ्रीजिंग एट अ टेम्परेचर ऑफ लिक्विड नाइट्रोजन इज डन एंड फाइनली इंक्यूबेशन विद एंटीबॉडी एट टेम्परेचर इज डन। ठीक है, ये लाइट फिक्सेशन देखने के बाद हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के लिए जो सैंपल प्रिपरेशन होता है उसका अभी तो हमने देख लिया क्योंकि हाउ द सैंपल इज कोटेड, पर सैंपल को कोट करने के पहले भी बहुत सारी स्टेप्स होती हैं क्योंकि हम बोल रहे हैं कि हमें थिन स्लाइस चाहिए, हमें फाइन स्लाइसेस चाहिए। तो ये जो फाइन स्लाइसेस ऑब्टेन होती है वो किस तरीके से ऑब्टेन होती है वो भी हमें देखना जरूरी है। तो यहाँ पर ये जो लाइट फिक्सेशन मेथड बोल रहे हैं इसके अंदर क्या होता है कि सेक्शनिंग ऑफ मटीरियल आफ्टर फ्रीजिंग, जो मटीरियल है उसे इंस्टेड ऑफ स्लो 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 टेम्परेचर डिक्रीज करने के डायरेक्टली उसे लिक्विड नाइट्रोजन पे रख दिया जाता है ताकि उसके अंदर कोई भी आइस क्रिस्टल का फॉर्मेशन ना हो। आइस क्रिस्टल फॉर्मेशन से क्या होता है कि जो हमारे स्ट्रक्चर्स हैं, इंटरनल स्ट्रक्चर्स है, वो अपना जो नेटिव स्ट्रक्चर है उसे लॉस कर देते हैं, जो नेटिव शेप है उसे लॉस कर देते हैं। तो डायरेक्टली इसे लिक्विड नाइट्रोजन टेम्परेचर पर एक्सपोज किया जाता है और फिर उसके बाद इट इज इंक्यूबेटेड विथ एंटीबॉडी एट रूम टेम्परेचर। ठीक है, और इस एंटीबॉडी, टू मेक द एंटीबॉडी विजिबल इन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप इट मस्ट बी अटैच टू एन इलेक्ट्रॉन डेंस मार्कर। एंटीबॉडी से जब उसे अटैच करा जाता है तो एंटीबॉडी अकेला नहीं होता है, एंटीबॉडी के साथ कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन डेंस मार्कर होते हैं। एज यू कैन सी ओवर योर इट इज अटैच और इट इज एसोसिएटेड विद अ गोल्ड पार्टिकल। यहाँ पे ये जो एंटीबॉडी है, ये एंटीबॉडी इज अटैच विद अ गोल्ड पार्टिकल। Now one way to do this is use of electron dense gold particles, जो कि यहाँ पे हम देख रहे हैं, coated with protein A, a bacterial protein that binds the Fc segment of the antibody molecule, जो कि antibody के Fc portion bind होता है, because the gold particles diffract incident electrons, they appear as dark spots. और जो gold particles हैं, ये gold particles जो incident electrons हैं, जब उनके contact में आते हैं, तो उन्हें diffract करते हैं और ये अपने आप में dark दिखते हैं, दे अपीयर एज डार्क स्पॉट्स। तो जहां पे भी ये रहेंगे वहां पर ये डार्क स्पॉट्स के फॉर्म में दिखेंगे। लेट अस हैव अ बेटर डायग्राम फॉर दिस कि अगर कोई स्ट्रक्चर इस तरीके से है तो इस स्ट्रक्चर के ऊपर जहां पर भी जाकर ये बाइंड कर रही है एंटीबॉडी, वहां पर ये इस तरीके से डार्क दिखेंगे, उस सर्फेस के ऊपर ये गोल्ड पार्टिकल्स इस तरीके से दिखेंगे। एज यू कैन सी ओवर हियर ऑल्सो, ये जितना भी स्ट्रक्चर है उसके कंपैरिजन में यहाँ पे जो गोल्ड पार्टिकल बनाया गया है वो अपने आप में एज कम्पेयर टू दीज ऑल थिंग्स इट इज बिगर, राइट? एंड इफ इट इज बिगर इट इज ऑल्सो इलेक्ट्रॉन डेंस, अलॉन्ग विद बिग इन साइज इट इज इलेक्ट्रॉन डेंस ऑल्सो। ठीक है, ओके, सो दिस वॉज द प्रोसीजर फॉर लाइट फिक्सेशन। लाइट फिक्सेशन का ये प्रोसीजर था। अब यहाँ पर एक और बात डिस्कस करना इम्पॉर्टेंट है, दैट इज Let me have a blank slide. एक और चीज डिस्कस करना जरूरी है कि जब हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं, ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, तो हम क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो हमारा इलेक्ट्रॉन बीम है वो इस स्पेसिमेन को क्रॉस कर जाएगा, इट इज गोइंग टू क्रॉस द स्पेसिमेन, राइट? तो अगर अभी हमने सैंपल को फिक्स कर दिया है और उसके बाद हम इलेक्ट्रॉन बीम उसके ऊपर फॉल करा रहे हैं, तो वी हैवंट टॉक्ड अबाउट कि हाउ टू ऑब्टेन अ थिन स्लाइस। क्या होता है कि ये जो सैंपल है, लेट अस ड्रॉ दिस सैंपल इन द फॉर्म ऑफ अ स्टार, जो स्टार है ये सैंपल है और इस सैंपल को किसी वैक्स या फिर किसी कार्बन के ब्लॉक के अंदर फिक्स कर दिया जाता है। इमेजिन देयर इज अ जेली एंड जेली के अंदर आपका कोई एक छोटा सा फ्लावर या कोई छोटा सा एक चेरी फिक्स्ड है, उस तरीके से सैंपल को इसके अंदर फिक्स कर दिया जाता है। तो 3D स्ट्रक्चर एक ब्लॉक अगर कोई ब्लॉक है और ब्लॉक के अंदर कोई चेरी या फिर कोई एक फ्लावर फिक्स हो गया, ठीक है, नाउ दिस ब्लॉक विल बी यूज्ड और इस ब्लॉक के बहुत ही पतले पतले से स्लाइस कट किए जाएंगे। इट विल बी डाइसेक्टेड इनटू वेरी वेरी फाइन
वेरी वेरी फाइन स्लाइसेस। यहाँ पे मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहती हूँ कि इट इज रेनिंग हेवीली इन माई सिटी, तो हो सकता है कि ड्यूरिंग दिस क्लास लाइट चली जाए, अभी तक गई नहीं है, बट जिस हिसाब से बारिश हो रही है इट इज पॉसिबल। तो लेट्स कंटिन्यू कि यहाँ पर ये जो ब्लॉक है, यहाँ पर ये जो ब्लॉक है, इस ब्लॉक ये ब्लॉक किसका बना हो सकता है? इट कुड बी मेड अप ऑफ वैक्स और इट कुड बी मेड अप ऑफ प्लास्टिक, राइट? और जो सैंपल है वो बीच में फिक्स रहेगा, उसकी बहुत थिन स्लाइसेस कट करी जाएंगी। नाउ दीज थिन स्लाइसेस विल बी यूज्ड एंड नाउ द इलेक्ट्रॉन्स आर गोइंग टू पास दिस। जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अब इस थिन स्लाइस को पास करेंगे और एक बहुत ही क्लियर सी इमेज ऑब्टेन होगी। ये हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में हम बात कर रहे हैं, बट वेन इट कम्स टू स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, यहाँ पर हमें कोई भी थिन सेक्शनिंग करने की जरूरत, वी डू नॉट नीड टू डू एनी काइंड ऑफ थिन सेक्शनिंग, क्योंकि जो ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी है वो हमें किस लिए यूज करते हैं? टू सी द इंटरनल स्ट्रक्चर, वी यूज इट टू सी द इंटरनल स्ट्रक्चर। यहाँ पर जब हम स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात कर रहे हैं, तो वी डू नॉट यूज इट टू सी द इंटरनल स्ट्रक्चर, हम सिर्फ सर्फेस के ऊपर जो स्ट्रक्चर्स हैं उसे ऑब्जर्व करने के लिए यूज करते हैं, राइट? ओके मेधा। तो यहाँ पर जब हम स्टेम के बारे में बात करते हैं, तो नो थिन सेक्शनिंग रिक्वायर्ड, नो थिन सेक्शनिंग रिक्वायर्ड। वाई? व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, इट इज यूज्ड टू सी द इंटरनल स्ट्रक्चर, इसे इंटरनल स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व करने के लिए यूज किया जाता है। एंड जब सेम के बारे में बात करते हैं, तो इट इज यूज फॉर ऑब्जर्विंग दी सर्फेस स्ट्रक्चर्स। आ रही है सभी को बात समझ? तो थिन सेक्शनिंग इज नॉट रिक्वायर्ड। तो व्हेन इट कम्स टू सेम, तो क्या होगा सैंपल प्रिपरेशन या फिर इनिशियल प्रिपरेशन मेथड्स क्या होंगी? आई विल बी राइटिंग हियर डाउन कि सेल लिया जाएगा और सेल को डायरेक्टली डिप कर दिया जाएगा इन द गोल्ड सोल्यूशन। ऑब्वियसली यहाँ पर हम जो यूज कर रहे हैं इल्यूमिनेशन के लिए, जो मटेरियल यूज कर रहे हैं, दैट इज व्हाट, दैट इज अगेन इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर भी वी वुड नीड अ मटेरियल दैट इज इलेक्ट्रॉन डेंस। तो यहाँ पर भी जो इलेक्ट्रॉन डेंस मटेरियल यूज किया जाएगा, दैट विल बी क्वाइट सिमिलर टू TEM। तो यहाँ पर क्या यूज किया जाता है? गोल्ड सोल्यूशन। तहसीन इज आस्किंग, मैम वेर आर यू? आई एम फ्रॉम मध्य प्रदेश, इंदौर, द क्लीनेस्ट सिटी ऑफ इंडिया। या क्वाइट प्राउड टू से दैट। चलो कोई नहीं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है? आ रही है सभी स्टूडेंट्स को बात समझ में कि जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात कर रहे हैं, तो हमारा जो सैंपल प्रिपरेशन रहेगा तो वो ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के केस में काफी लेबोरियस रहेगा एज कंपेयर्ड टू व्हेन इट कम्स टू योर स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, ठीक है? एक बार हम पुराने पिक्चर पे फिर से चलते हैं। ओके सोनी तिवारी, ओके पुराने पिक पर चलते हैं। नाउ इन दिस पिक एज यू कैन सी, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा स्पेसिमेन है वो यहाँ पर प्लेस्ड है। जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं, आवर स्पेसिमेन इज प्लेस्ड ओवर हियर, ठीक है? स्पेसिमेन के ऊपर जब बीम फॉल करती है और सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन यहाँ से बहुत सारे डायरेक्शन में क्या हो रहे हैं, स्कैन हो रहे हैं, ठीक है? और जब हम बात करते हैं ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी में, तो उसके अंदर जो सैंपल है, सैंपल में से पूरी तरह जो बीम है वो क्रॉस कर रही है। सो दिस इज द डिफरेंस, वी विल जस्ट रब एवरीथिंग दैट इज रिटन ऑन दिस, राइट? राइट। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हो कि सैंपल जो है वो स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी में कहाँ पर प्लेस्ड है, और जब हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करें तो सैंपल कहाँ पर प्लेस्ड है। सो द डिफरेंस इन द प्लेसमेंट ऑफ सैंपल एंड द डिफरेंस इन द ऑब्जर्वेशन ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ स्ट्रक्चर्स, जो डिफरेंट काइंड ऑफ स्ट्रक्चर्स है वो ऑब्टेन होंगे ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी से और स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी से। ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी इज द प्रोफाउंडली यूज टू सी द अल्ट्रा स्ट्रक्चर्स, जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स हैं वो प्रोफाउंडली देखने के लिए यूज किया जाता है। अब एक और मेथड है यहाँ पर वो मेंशन करना इट इज क्वाइट नेसेसरी, दैट इज फ्रीज फ्रैक्चर ईच मेथड या एच मेथड, ठीक है? व्हाट इज दिस फ्रीज फ्रैक्चर एच मेथड?
यहाँ पर हमने बात कर ली कि हमारे उसके स्ट्रक्चर्स को अगर हमें ऑब्टेन करना है या फिर उन्हें हमें ऑब्जर्व करना है तो हम कौन सी टेक्निक से सैंपल प्रिपरेशन करेंगे। आ रही बात सभी को समझ में कि अगर हमें स्पेसिफिकली देखना है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर्स, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर भी जो हमारी दो लिपिड बाइलेयर है उनके अंदर जो स्ट्रक्चर्स हैं उन्हें देखना है तो हम कौन सी टेक्निक यूज करेंगे। सो द टेक्निक दैट विल बी यूजिंग दैट इज फ्रीज फ्रैक्चर एच मेथड। क्या यहाँ पर फिर से सभी लोगों को इश्यू आ रहा है बफरिंग का? आर यू पीपल स्टिल कमिंग अक्रॉस द इश्यू ऑफ बफरिंग? हो रहा है क्या बफरिंग यहाँ पे? टेल मी। तो यस, यहाँ पे फ्रीज फ्रैक्चर एच मेथड के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो सैंपल है जिसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमें ऑब्जर्व करनी है नाउ। ओके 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 आई कैन रीड योर कमेंट्स। ओके, तो यहाँ पर क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है उसे अलोंग विथ होल सेल ये फ्रीज कर दी जाएगी। फ्रोजन बायोलॉजिकल मटेरियल या फ्रोजन बायोलॉजिकल सैंपल विल बी टेकन। उसके बाद जब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन फ्रीज हो जाएगी तो इसे हैंडल करना बहुत इजी हो जाएगा। अगर ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर रहेगी तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज डायनामिक इन नेचर, इट इज कम्प्लीट, इट इज ऑल द टाइम कॉन्स्टेंटली चेंजिंग इट्स शेप, तो हम उसे हैंडल करना हमारे लिए डिफिकल्ट हो जाएगा। तो इट इज फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रीज्ड, फ्रोजन बायोलॉजिकल सैंपल इज टेकन, देन इट इज डायरेक्टली एक्सर्व। इफ वी आर सेइंग फ्रोजन बायोलॉजिकल सैंपल तो इसके लिए क्या यूज किया जाता है, लिक्विड नाइट्रोजन यूज की जाती है ताकि कोई भी आइस फॉर्मेशन वाला इशू ना हो। ठीक है, फिर उसके बाद फ्रीज फ्रैक्चर स्प्लिट्स द मेम्ब्रेन। ये जो मेम्ब्रेन है इस मेम्ब्रेन को दो पार्ट्स में ओपन करने का जो स्टेप है उसी को हम क्या बोलते हैं, फ्रीज फ्रैक्चर मेथड। ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये बहुत हार्ड हो जाएगी तो यहाँ पर इसे एक बहुत ही कोल्ड या फ्रीज्ड नाइफ से ओपन किया जाएगा। फ्रीज्ड नाइफ से इसे कट किया जाएगा या फिर इसे ओपन अप कर दिया जाएगा। जब ये ओपन अप कर दी जाएगी उसके बाद ऐसा देखा जाएगा कि कुछ कुछ आइस क्रिस्टल का स्टिल फॉर्मेशन हो गया है। कुछ कुछ आइस क्रिस्टल्स जो फॉर्म हो जाते हैं उनसे बचने के लिए या फिर टू गेट रिड ऑफ दीज आइज व्हाट इज डन, सब्लिमेशन इज डन राइट। तो क्या होगा कि डायरेक्टली जो आइज है दैट विल बी इवेपोरेटेड और जो बीच वाली स्टेज आती है मेल्ट एंड ऑल उससे कुछ भी डैमेज नहीं होगा, वो सबलाइन कर दी जाएगी। उस सब्लिमेशन के बाद एसडीएस, सॉरी ये वाली स्टेप है, ये वाली स्टेप है दैट इट विल बी सबलाइन। और जब वो सबलाइम हो जाएगी उसके बाद इट विल बी कवर्ड विद द प्लैटिनम ताकि वो एक बहुत ही इलेक्ट्रॉन डेंस मटेरियल को अपने में इम्बाइब कर सके, उसका ऑब्जर्वेशन इजी हो जाए। तो इलेक्ट्रॉन डेंस मटेरियल विल बी पुट ओवर हियर, जो हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसका जो भी हमें फेज देखना है, मे बी इफ यू वॉन्ट टू सी द एक्स्ट्रा सेलुलर फेज और मे बी इफ यू वॉन्ट टू सी सेलुलर फेज जो भी हमें देखना है वहां पर हम इस इलेक्ट्रॉन डेंस मटेरियल को बेसिकली यूज करा जाएगा। आउटर स्ट्रक्चर्स जो है वो तो हम नॉर्मली स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी से देख लेते हैं, तो वहां पर ये फ्रीज फ्रैक्चर एच मेथड इज नॉट रिक्वायर्ड बिकॉज आउटर सर्फेस इज इजिली विजिबल। इंटरनल स्ट्रक्चर्स देखने के लिए इस तरीके से सैंपल प्रिपेयर करवाया जाएगा। तो यहाँ पर प्लैटिनम या फिर गोल्ड से उसे कवर अप करवाया जाएगा एंड टू मेक इट स्टर्डी, टू मेक इट थिक ताकि वो बहुत इजीली टूट ना जाए, इतना फ्रेजाइल स्ट्रक्चर ना बने। तो फिर प्लैटिनम के बाद उसके ऊपर कार्बन कोटिंग करी जाएगी, स्टर्डी बनाया जाएगा एंड देन एसडीएस ट्रीटमेंट फॉलोड बाय द इम्यूनो गोल्ड लेबलिंग। जो भी प्रोटीन्स हैं यहाँ पर अगर उन्हें हमें स्पेसिफिकली देखना है कि कौन कौन से प्रोटीन्स यहाँ पे लोकेटेड है तो उनके लिए हम एंटीबॉडी स्पेसिफिक एंटीबॉडी जनरेट करवा के उनका डेवलपमेंट करवा के उन्हें अलॉन्ग विद गोल्ड मार्कर कोट करके यहाँ पर याद करवाएंगे एंड देन वी विल बी केपेबल ऑफ फाइंडिंग कि ओके फाइन यहाँ पर ये वाले प्रोटीन का लोकलाइजेशन है या नहीं है। जो भी पर्टिकुलर प्रोटीन इन क्वेश्चन है उस प्रोटीन के लिए हम एंटीबॉडी अलोंग विद द गोल्ड मार्कर जिससे कि वो बहुत इजीली इल्यूमिनेट हो सके उसे यूज करेंगे एंड इफ इट इज बाइंडिंग विद द प्रोटीन इन द क्वेश्चन तो वहां पर वो इल्यूमिनेट होगा। अदरवाइज जब हम वॉशिंग करेंगे तो कोई भी अगर बाइंडिंग नहीं हो रही है तो वो एंटीबॉडी जो है वहां से वॉश आउट हो जाएगी एंड इट इज नॉट गोइंग टू गिव रिजल्ट। पर अगर वो बाइंड हो रही है तो इट इज गोइंग टू गिव रिजल्ट, इट इज गोइंग टू अपियर
in the electron microscopy results. Okay, so ye freeze fracture etch method, yahan pe jo ye freeze fracture hai wo hum kaun si step ko bol rahe hain, I'll just clear all the thing from this. यहाँ पे हम जो फ्रीज फ्रैक्चर बोल रहे हैं वो हम इस मेथड को बोल रहे हैं कि फ्रीज फ्रैक्चर जो हमारी दो लेयर्स हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन की, बायलिपिड लेयर है उसे ओपन अप करने के लिए फ्रीज फ्रैक्चर बोल रहे हैं. एंड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट एच, तो इट मींस कि हम यहाँ पर जो भी आइस क्रिस्टल का फॉर्मेशन हो रहा है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की लेयर्स के अंदर उसे हम डायरेक्ट सबलाइन करवा रहे हैं ताकि वो कोई भी तरीके से इंटरफेयर ना करे स्ट्रक्चर्स में. क्योंकि इमेजिन कि इफ दिस इज अ प्रोटीन मॉलिक्यूल, means if no, नहीं, it is actually a protein molecule. अगर ये protein molecule because of ये सारी ही process की वजह से अपना जो native structure है वो loss कर देता है, तो क्या यहाँ पर antibody आकर bind कर पाएगी? Antibody won't be able to bind with it. तो इसीलिए उसे उसके normal structure में obtain करना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अगर वो अपना structure loss करता है तो वो कोई भी structure में change हो सकता है and antibody won't be able to bind it. Right? So, उसको उसके नेटिव स्ट्रक्चर में बचाने के लिए वी हैव टू परफॉर्म फ्रीज फ्रैक्चर एच मेथड फॉर ऑब्जर्विंग द स्ट्रक्चर. राइट, ओके, क्लियर एवरीवन? आ रही है सभी स्टूडेंट्स को बात समझ में? यस और नो? लेट मी जस्ट चेक आउट योर कमेंट्स की. ओके, ओके, अब जस्ट गिव मी वन मोर सेकेंड, गिव मी वन मोर सेकेंड, वील डिस्कस सम ऑफ द पॉइंट्स एंड देन विल बी अ कंप्लीट लेक्चर. तो यहां पर जब हम बात करते हैं ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में, जब हम बात करते हैं ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में, तो यहाँ पर हमें ये देखना है कि हम जो सेक्शन बना रहे हैं वो कैसा होना चाहिए, अल्ट्रा थिन होना चाहिए. ओके, तो इज देयर एनीवन इन द क्लास हु इज गोइंग टू टेल मी कि अभी जो हमने प्रोसेस के बारे में एक बात करी थी जिसके अंदर सैंपल को सेक्शन कर रहे थे एक ब्लॉक के अंदर, तो उस पर्टिकुलर प्रोसेस का नाम क्या होता है जिसके अंदर हम बहुत ही थिन सेक्शंस ऑब्टेन करते हैं? जब हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के लिए सैंपल प्रिपरेशन करते हैं, हमने एक बेसिक उसकी जो आउटलाइन थी वो तो देख ही ली थी, फिर हमने उसके बाद देखा था कि जो सैंपल्स हैं उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन की जो बीम है वो क्रॉस करना चाहिए. तो जो थिन सैंपल हमें ऑब्टेन करना है या जो थिन स्लाइस ऑब्टेन करना है, ये कितनी थिन हो सकती है? इट कैन बी एज थिन एज 100 नैनोमीटर. ठीक है, इट कैन बी एज थिन एज 100 नैनोमीटर और बिलो देन 100 नैनोमीटर ऑल्सो. अब ये जो टेक्निक होती है जिसके जिसके थ्रू हम इस तरीके से थिन सेक्शंस ऑब्टेन करते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं? अल्ट्रा माइक्रोटोम, अल्ट्रा माइक्रोटोम. ओके, आ रही बात समझ में? अल्ट्रा माइक्रोटोम के थ्रू हम सैंपल प्रिपरेशन कर रहे हैं. द थिन सैंपल्स कैन बी एज स्मॉल एज और एज थिन एज 100 नैनोमीटर. ठीक है, उसके बाद हम सैंपल स्टेनिंग देखा. तो सैंपल स्टेनिंग के लिए हम किस तरीके का मटेरियल यूज करते हैं? इलेक्ट्रॉन डेंस मटेरियल यूज करते हैं. ठीक है, तो हमने इलेक्ट्रॉन डेंस मटेरियल के अंदर जो चीज अभी एग्जाम्पल में देखी, दैट वी हैव सीन गोल्ड, वी हैव सीन ऑस्मियम, और जो दूसरी चीज यूज की जाती है लेड कैन ऑल्सो बी यूज, और यूरेनियम का भी यूज किया जा सकता है. सो इलेक्ट्रॉन डेंस मटीरियल जिनका बहुत ही हाई एटोमिक नंबर है, उन मटेरियल को हम यूज करेंगे फॉर स्टेनिंग द सैंपल. सो यहाँ पर लिख लेते हैं सैंपल्स, स्टेनिंग द सैंपल्स, एंड दिस वी आर रीडिंग फॉर ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. पर जब स्टेनिंग के बारे में बात आएगी तो स्टेनिंग हम दोनों के लिए ही इलेक्ट्रॉन डेंस मटेरियल से यूज करेंगे. ओके, और हमने एक प्रोसेस देखी थी जब हम उसे कर रहे थे डिहाइड्रेट, राइट? हम एक डिहाइड्रेशन वाली स्टेप यूज कर परफॉर्म कर रहे थे. तो जब हम डिहाइड्रेशन वाली स्टेप यूज करते हैं तो वी हैव सीन दैट वी यूज इथेनॉल फॉर डिहाइड्रेशन एनी ऑफ द केसेस, राइट? आ रही है बात सभी को समझ में कि क्या यूज करते हैं हम? अब हम एप्लीकेशन देखते हैं. जब हम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं तो व्हाट ऑल कुड बी द एप्लीकेशंस ऑफ ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी? ये प्रोवाइड करेगा मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स, रिसर्च. ठीक
है, कैंसर रिसर्च के अंदर जो सेल सरफेस है या सेल के इंटरनल कंपोजिशन है वो बहुत ही कॉन्ट्रास्टिंगली चेंज हो जाती है। उसके अंदर कुछ ऐसे प्रोटीन्स एक्सप्रेस होने लगते हैं, कुछ ऐसी चीजें सरफेस पे एक्सप्रेस होने लगती हैं जो कि नॉर्मल सेल से बहुत डिफरेंट होती है। तो ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी इज वाइडली यूज्ड इन कैंसर रिसर्च। ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में अगर हम देखें कि इसके कुछ एडवांटेजेस और इसके कुछ डिसएडवांटेजेस, राइट? तो जब हम एडवांटेज के बारे में बात करें तो डेफिनेटली इसका जो मैग्निफिकेशन और जो रेजोल्यूशन है वो बहुत अच्छा है। मैग्निफिकेशन एंड रेजोल्यूशन इज टू पावरफुल और टू हाई एज कंपेयर टू लाइट माइक्रोस्कोपी। देन इसके बाद हमारे जो एलिमेंट्स हैं और जो कंपाउंड के स्ट्रक्चर्स हैं उसकी उसकी इंफॉर्मेशन हमें मिलती है, एलिमेंट और कंपाउंड की इंफॉर्मेशन हमें मिलती है। और जो इमेजेस ऑब्टेन होती है वो हमारी किस तरीके की इमेज होती है, हाई क्वालिटी इमेज ऑब्टेन होती है, हाई क्वालिटी इमेजेस ऑब्टेन। जब हम डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करते हैं तो इसके जो डिसएडवांटेजेस हैं कि इट इज वेरी लार्ज एंड इट इज वेरी एक्सपेंसिव, राइट? अभी हम ये ऑलरेडी डिस्कस कर भी चुके हैं कि इट इज वेरी लार्ज एंड इट इज वेरी मच एक्सपेंसिव। और जो प्रिपरेशन है दैट इज वेरी वेरी लेबोरियस, कि जो सैंपल प्रिपरेशन है वो इतनी इजी नहीं होती है। स्पेशल ट्रेनिंग चाहिए होती है टू हैंडल दीज काइंड ऑफ डिवाइसेस। एंड जो इमेज ऑब्टेन होती है वो कलर्ड ऑब्टेन नहीं होती है, बट इट इज ऑब्टेन ब्लैक एंड व्हाइट। ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट इमेजेस ऑब्टेन। आ रही है बात समझ में सभी स्टूडेंट्स को? जब हम स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में बात करते हैं, इसको भी हम एक जल्दी से सम अप कर लेते हैं। तो इसके अंदर भी हम लिविंग सेल्स यूज नहीं कर सकते हैं, लिविंग सेल्स कैन नॉट बी यूज, इट्स नॉट पॉसिबल। देन जो इमेज मिलती है दैट इमेज इज ऑफ सर्फेस, यहाँ पर जो इमेज ऑब्टेन होती है दैट इज ऑफ सर्फेस। अगर हम बात करें एप्लीकेशन ऑफ स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, एप्लीकेशन, ठीक है, सो इसकी एप्लीकेशंस के अंदर कुछ बहुत ही स्पेसिफिक एप्लीकेशंस है कि किसी भी टिश्यू का 3D इमेज ऑब्टेन करने के लिए, 3D टिश्यू इमेजिंग ऑब्टेन करने के लिए स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी यूज किया जाता है। देन उसके बाद बहुत सारे वायरसेस का जो स्ट्रक्चर है वो ऑब्टेन करने के लिए कि इसका जो कैप्सिड है उसका क्या स्पेसिफिक स्ट्रक्चर है, कि क्या ज्योमेट्री है, वो भी स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखी जा सकती है। देन नॉट ओनली इन बायोलॉजिकल साइंस, इसका जो एप्लीकेशन है वो जियोलॉजी में भी हो सकता है, बहुत सारे वाइड एप्लीकेशन है। जियोलॉजी के अंदर इसका क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर ऑब्टेन करने के लिए भी यूजेज होते हैं होता है। देन उसके बाद अगर हम बायोलॉजिकल साइंस के बारे में ही बात करें तो इसकी जो एप्लीकेशन है वो इंसेक्ट्स को ऑब्जर्व करने के लिए हो सकती है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के, इंसेक्ट्स के जो स्ट्रक्चर्स हैं, माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर्स हैं, उसे देखने के लिए यूज किया जा सकता है। देन जो स्पोर्स हैं उनको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं कि स्पोर का जो स्ट्रक्चर है, एक्सटर्नल जो स्ट्रक्चर है वो एग्जैक्टली कैसा होगा या कैसा है, वो हम स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी से देख सकते हैं, राइट? तो जो मेजर चीजें थी इस पर्टिकुलर टॉपिक में दैट वी हैव ट्राइड टू कवर दिस क्लास, आई होप ये जो सारी इंफॉर्मेशन है ये सभी को समझ में आई होगी। ओके, तो लेट मी जस्ट चेक हु ऑल आर देयर। यस, ओके, वीडियो रुक गई थी मैम। ओ, कहाँ पे रुक गई थी, मैंने आपके कमेंट्स नहीं देखे। और आई कंटिन्यू, देयर एनीवन हु इज गोइंग टू टेल मी कि कहाँ पर ये वीडियो रुक गई थी? क्या कोई मुझे बताएगा कि ये वीडियो कहाँ पर रुक गई थी? कोई मुझे डू यू वॉन्ट मी टू रिपीट ऑल दिस थिंग वंस अगेन? डू यू वॉन्ट मी टू रिपीट? डू यू वॉन्ट मी टू रिपीट? तो ओके फाइन, एप्लीकेशन यू पीपल हैव सीन, एप्लीकेशन यू पीपल हैव सीन एज यू आर सेइंग। तो वी हैव सीन कि एप्लीकेशंस क्या होती है सैम की, लिविंग सेल्स के लिए यूज किया जाता है, इमेज जो है वो सर्फेस के लिए यूज किया जाता है। ओके, सम स्टूडेंट्स आर सेइंग इट वाज ओके एट देयर एंड। ठीक है, तो दिस वाज द इंफॉर्मेशन दैट यू नीड टू नो अबाउट ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी।
एंड स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के बारे में आपको ये जो इन्फॉर्मेशन थी, दिस होल इन्फॉर्मेशन यू वॉन्टेड टू अक्वायर, ओके. ओके, डू यू वॉन्ट मी टू रिपीट? इफ नो, ओके. तो आज की जो हमारी क्लास थी दैट इज अबाउट इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी एंड उसके टाइप्स, उसकी स्टेनिंग, व्हाट ऑल थिंग्स आर यूज्ड एंड हाउ इट इज परफॉर्म, व्हाट आर द एप्लीकेशंस, व्हाट आर द स्टेप्स दैट वी हैव कवर्ड. सो यस, थैंक यू फॉर योर कमेंट्स. जिन भी स्टूडेंट्स ने क्लास लाइक नहीं करी है उनसे रिक्वेस्ट है कि लाइक द क्लास. Okay, so this is it for now. We'll be meeting next week again on Monday at 6 p.m. और जो भी स्टूडेंट चाहते हैं कि उनका कोई टॉपिक ऑफ चॉइस क्लास में पढ़ाया जाए, तो क्लास के बाद में जो कमेंट वाला ऑप्शन रहता है आप वहां पर अपना टॉपिक ऑफ चॉइस कमेंट कर सकते हैं एंड आई ट्राई टू टेक अप योर टॉपिक. एंड इफ यू वॉन्ट टू गेट द इंफॉर्मेशन अबाउट द अपकमिंग क्लासेस, दिस इज द नेम ऑफ माई टेलीग्राम ग्रुप दैट इज बायोफिक्स बाय फरीदा. आप यहाँ पे टेलीग्राम पे मुझे ज्वाइन कर सकते हैं. हमारा ऑफिशियल चैनल है, हमारा ऑफिशियल चैनल है दैट इज ग्रेड अप सी एस आई आर नेट लाइफ साइंस, नेट लाइफ साइंस. आप टेलीग्राम पे इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं एंड यू विल बी गेटिंग ऑल द इंफॉर्मेशन ऑफ अपकमिंग क्लासेस, राइट. सो दीज आर द टू प्लेसेस वेर यू कैन कॉन्टेक्ट अस. एंड यहाँ पर जो ये कमेंट वाला ऑप्शन रहता है, आप वाले जो कमेंट वाला ऑप्शन है वहां पर अपना जो भी टॉपिक ऑफ चॉइस है वो बता सकते हैं एंड आई विल ट्राई टू टेक इट अप. ओके, सो दिस इज इट फॉर नाउ. लेट अस मीट नेक्स्ट मंडे 6 पीएम विद अनदर इंटरेस्टिंग. सो टिल वी मीट नेक्स्ट टाइम, बी हैप्पी एंड ऑन गार्डन.